Students, we are going through a very difficult time of COVID-19, but I see this as an opportunity to perform and learn things in a different way. So today we will perform a practical of biology, for which I welcome all the 12th class students to this practical biology class. Myself, Kiran Bala Sharma, lecturer biology, Government Senior Secondary School, Knaur, Patiala, Punjab. Today we will do study of plant population density by quadrate method. So this is our practical for today. Now, what is the aim of this practical? So is to study plant population density by quadrate method. So before we perform this experiment, we should know the theory behind this. So what is population? Population is a group of individuals of the same species, so which inhabit a particular space at a particular time. This is called as population. Then what are the factors so which influence this population? Because population we usually see is never constant in the area. So it usually depends upon birth rate, death rate and migration. Migration which includes emigration and immigration. So this birth rate, death rate and migration further influenced by various stress conditions like variations in the temperature of that area, so availability of the water resources in that area, so then it is cold, so or low temperature and high temperature or other conditions like that. So therefore, population is never constant in an area. Now, so what is population density? So it is a number of individuals of a species in any unit area at a given time, so that is called as population density. Now, the unit area which we will select may be as small as 5 square centimeters, may be as large as 10 square meters. So, this depends upon the plant community which is under study. So, it may be the large study, it may be the small study. So, our area will depend upon the total area, total plant community which we want to study. Now, so actually we want to calculate or count the number of individuals of a species in the very large area. But it is not possible to count each and every individual of a species. So therefore, we usually take a sampling area, that is a small area. Whenever we do a research, so we usually perform a experiment on the small number of people. So similarly, here we will take small area, which is called as quadrate. So therefore, this will be called as quadrate method. Now, what is this quadrate? So, it is a square that encloses an area within a habitat. Small area. Okay, ek chota sa area. So, jisme, so ek habitat ka chota, so area jo include ho jayega. So, yahan pe jo quadrate hai, so uski shape koi bhi ho sakti hai. It may be square, usually square hi hota hai, rectangular, or it may be circular. So, but in this today's practical, we will use quadrate, which is rectangular in shape. So, it is 8 cm by 14 cm in size. That is, so its length and width. Then, so quadrate method is usually used for sessile organisms. So, you understand sessile, that is those who are fixed to the substratum. And so, it is the plants are the best example. Yeah, so, it may be the in the sea sponges. But today we will do the study on the plants. Slow moving organisms so can be also included in this for the in a quadrate method. And now once we have collected the data from the one quadrate, then we will repeat this experiment by taking many quadrates. Then we will count the number of individuals of a particular species in all the quadrates. And we will divide this number by the number of quadrates we studied. So this will be the calculation of population density. So that is the population density is then how it is calculated. Total number of individuals of a species in all the sampling units and divided by total number of sampling units studied. Sampling unit is what? Quadrates. Right? So this is the theory behind this. Now after performing this experiment, so what you will learn? So you will learn what is quadrate method. So you will learn how to calculate population density. So you will learn so how to perform this experiment.
so which you will learn online, but then you will be able to perform this in the real lab conditions or in the field. Now, what are the materials required here? So definitely we need a quadrate of the standard size, so which may be a ready-made quadrate. Yeah, so like the first picture you can see, so it may be made up of the pipe, it may be made up of the plastic pipe or iron bars, or it may be wood, any material. And we can also make a temporary quadrate by using nails, and for nails hammer chahiye, hammer and then thread. Okay, so we will make a temporary quadrate by this. So we need the forceps. Okay, so then we need the digger, that is khurpi. So plastic bags, a marker to write on the plastic bags, then rubber bands to tie up the mouth of the plastic bags. Then we need the tags, okay, so to write, that is, this is quadrate 1, quadrate 2, like that. And a linear tape to make a standard size of the quadrate. Right, so these are the structures which we require. Then, so you will see now what is quadrate and how we use it. Students, अब ये जो हम population density and frequency note करना चाहते हैं plants की, तो उसके लिए हमें एक quadrate चाहिए. ठीक है, तो वो quadrate जो है, जैसे आपने देखा अभी कि एक hammer, thread and nails जो हैं, उनसे भी बनाया जा सकता है. ठीक है, तो उसमें यहाँ पे nails लग जाएंगी और उसके बाद उसके आसपास हम लोग थ्रेड लगा देंगे, तो देन सो ए क्वाड्रेट विल बी फॉर्म्ड. तो इस तरह के आप किसी भी गिवन एरिया में आप 5, 6, 7 जितने भी क्वाड्रेट्स बनाना चाहो इस तरह से बनाए जा सकते हैं. पर हम लोग जो है वो पाइप से भी बना सकते हैं क्वाड्रेट, हम लोग वुड से भी क्वाड्रेट बना सकते हैं. तो इस तरह से आप क्वाड्रेट, तो मैंने ये पेपर से बनाया, आजकल लॉकडाउन का पीरियड है तो ये कुछ और बना नहीं सकते, तो इस तरह से मैंने पेपर से क्वाड्रेट एक बना के आपको दिखाया है. तो इसकी जो क्वाड्रेट है, एक तरह की इसका मतलब एक फ्रेम है, ठीक है, सो जिसकी एक स्पेसिफिक लेंथ एंड ब्रेथ है. तो यूजली जो है ये इक्वल भी हो सकती है, अगर ये स्क्वायर है तो जितने मर्जी आप ले सकते हैं, सेंटीमीटर्स में ले सकते हैं, मीटर में ले सकते हैं, फीट में ले सकते हैं. ठीक है, तो इस तरह से आप जैसे भी इसका लेना चाहें. तो मान लो कि ये 10 सेंटीमीटर्स है, तो 10 सेंटीमीटर ही इधर को हो गया, तो ये स्क्वायर हो गया. तो अगर रेक्टेंगुलर लेना है, रेक्टेंगुलर भी ले सकते हैं. तो सपोज 10 and 15 हो गया, 15 लेंथ होगी और ब्रेथ जो है उसकी 10 हो गई, तो देन इट मे बी सर्कुलर ऑल्सो. तो इस तरह से आप स्क्वायर, रेक्टेंगुलर या सर्कुलर किसी भी शेप के क्वाड्रेट्स ले सकते हैं विद अ स्पेसिफिक साइज ऑफ लेंथ एंड विड्थ, यू कैन से. तो अब ये किस काम के लिए होता है कि जैसे हमने किसी लॉन में जाके या किसी रोड साइड पे या कहीं पे भी हमने स्पीशीज की डेंसिटी या उसकी फ्रीक्वेंसी नोट करनी है, तो हम लोग वहां पे जाके इस तरह से इसको, सपोज ये आपका एरिया है, घर के बाहर का ही आप ले लो चाहे कहीं पे भी एरिया, तो वहां पे हमने इसको इस तरह से रखना है. ठीक है, तो यूजली क्या होता है कि अगर ये वुड का बना हुआ है या फिर ये किसी पाइप का बना हुआ है, तो वी हैव टू थ्रो इट ओवर द शोल्डर बैक साइड. ठीक है, तो अपने शोल्डर से पीछे की तरफ फेंकना होता है ताकि ये रेंडमली कहीं पे भी जाके गिरे और वहां से ही हम लोग उसको काउंट कर लेंगे. ऐसे हम रखेंगे तो हम समटाइम्स चूजी हो जाते हैं कि चलो यहाँ पे रख देते हैं, यहाँ पे रख देते हैं. तो अगर आपने अपनी बैक से शोल्डर के बैक पे फेंका है तो वो कहीं पे भी जाके गिरेगा. देन यू हैव टू काउंट द स्पीशीज जस्ट देयर एंड द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ ईच स्पीशीज. ठीक है, हर स्पीशीज के इंडिविजुअल्स जो है वो हमने काउंट करने हैं. तो अब ये हमारा जो है एक क्वाड्रेट है, ठीक है, ऑफ एनी शेप. तो ये इस टाइम स्क्वायर है. तो इसके लिए आपको वहां से, अब यहाँ पे मान लो कि ये प्लांट है, जस्ट सपोज ये लगा हुआ है यहाँ पे प्लांट, तो इसको जमीन से निकालना है हमें, तो इसको हमें क्या चाहिए, एक डिगर चाहिए. ठीक है, सो मतलब खुरपी जिसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में, तो वो चाहिए हमें निकालने के लिए. तो जितने भी इस तरह के प्लांट्स इस स्क्वायर में आ जाएंगे तो हमने इनको निकालना होगा. तो निकाल के इसको फिर हम एक पॉलीथीन के बैग में सो डाल देंगे. ठीक है, तो एक ये क्वाड्रेट नंबर 1 के जितने भी यहाँ पे प्लांट्स निकलेंगे हम डिगिंग से निकालेंगे, तो उनको सबको एक पॉलीथीन में हमें डालना है. तो उसके ऊपर फिर लिख देना है कि दिस इज क्वाड्रेट 1. तो मान लो कि अब ये प्लांट है हमारा चिनोपोडियम बाथू है, सॉरी चुलाई है ये, तो चुलाई है जो, तो इसको हम लोग जो है यहाँ पे निकाला है. तो इसके जितने भी प्लांट्स होंगे तो वो आपने उसी बैग में
डाल देने हैं, ठीक है। इस तरह से आप जितनी भी स्पीशीज यहां से निकालोगे तो दे विल बी प्लेस्ड इनटू द वन पॉलीथीन बैग, तो दैट इज क्वाड्रेट वन। तो इसी तरह से आपने फिर इसको दोबारा से कहीं और फेंक दिया तो वहां पे ये सेट हो गया, तो वो आपका क्वाड्रेट टू हो गया, क्वाड्रेट थ्री, क्वाड्रेट फोर, क्वाड्रेट फाइव, क्वाड्रेट सिक्स, तो यू कैन गो एनी नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो रीडिंग्स लेंगे वो सिक्स क्वाड्रेट्स तक की लेंगे, तो इसलिए इस तो व्हाई वी टेक सो मेनी क्वाड्रेट्स, ताकि हमें कोई भी चीज जो है सैम्पलिंग जो हम करते हैं तो अगर रिपीटेड होती है तो हमारी जो एनालिसिस आएगा तो दैट कैन बी मोर अप्रोप्रिएट टू बी जनरलाइज्ड ओवर द लार्ज पॉपुलेशन। तो हम लोग फाइंड आउट क्या करना चाहते हैं कि एक बहुत बड़ा एरिया है उसमें स्पीशीज की किसी भी स्पीशीज की डेंसिटी या उसकी फ्रीक्वेंसी निकालना चाहते हैं हम लोग, तो हमें ज्यादा से ज्यादा उस एरिया के क्वाड्रेट्स जो है जितने हम ज्यादा लेंगे उतना ही हमारा ज्यादा एक्यूरेसी आएगी। तो ये एक मेथड है हमारा। तो हमें क्या क्या चाहिए इसमें, एक हमें डिगर चाहिए मतलब खुरपी चाहिए, और एक हमें जो है क्वाड्रेट बना बनाया चाहिए, या नहीं बना बनाया है तो हमें नेल्स चाहिए, थ्रेड चाहिए एंड हैमर चाहिए ताकि हम खुद क्वाड्रेट बना सके। और फिर उसके बाद आपको हो सकता है कि फोर्सेप की भी जरूरत पड़ सकती है, कोई छोटे जो प्लांट्स होते हैं जमीन के साथ ज्यादा लगे हुए होते हैं इस तरह से, उसको फोर्सेप से भी आप उठा सकते हो, तो फोर्सेप भी चाहिए हो सकता है आपको। तो उसके बाद रबड़ बैंड्स चाहिए होंगी, पॉलीथीन को ऊपर से रबड़ बैंड्स डाल के हम अपने लेबोरेटरी में ले जाएंगे, ठीक है। तो मार्कर चाहिए आपको तो उसके ऊपर लिखने के लिए पॉलीथीन के, तो ये और पॉलीथीन भी चाहिए, ठीक है। तो ये आपकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है, तो ये सारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो यूज हो जाती हैं यहाँ पे जब आप फील्ड में जाते हैं। तो अब हम जब लेबोरेटरी में आ जाएंगे तो हमारे पास जो प्लांट्स हैं, ठीक है, तो वो कौन कौन से हैं, तो वो अब देखते हैं हम लोग। जो प्लांट्स हैं तो वो हैं ये, ठीक है, मान लो कि दिस इज द फर्स्ट सीरीज ऑफ प्लांट्स, तो स्पीशीज ए, स्पीशीज बी, स्पीशीज सी, ठीक है। तो ये है हमारा स्प्रिंग ग्रास या क्रैब ग्रास भी बोलते हैं हम लोग इसको, डिजिटेरिया सेंग्विन, सेंग्विनेलिस, SANGUINALIS, सो इट इज डिजिटेरिया सेंग्विनेलिस। तो ये स्पीशीज को हमें पहचानना पड़ेगा, अगर नहीं पहचान आती है तो स्पीशीज ए लिख देते हैं हम लोग। स्पीशीज बी जो है ये आप बहुत देखते हो कॉमन है, दुब ग्रास साइनोडॉन डेक्टाइलोन, ये हमारी स्पीशीज बी है। उसके बाद स्पीशीज सी है, सो जिसको दोपहर खिड़ी बोलते हैं हम लोग, अपने गमलों में भी लगाते हैं इसको, ये अपने आप वाइल्ड भी उगता है, सो इट इज पोटुलेका ग्रैंडी फ्लोरा, ठीक है, पोटुलेका ग्रैंडी फ्लोरा, सो इट हैज ब्यूटीफुल फ्लावर्स, ठीक है, जो दिन में धूप के टाइम पे खिलते हैं। तो ये स्पीशीज जो है मैंने अपने घर के बाहर से ही ली है, ये वाइल्ड प्लांट्स हैं, ठीक है, जो उगे हुए थे वहां से, तो आई हैव ब्रॉट फ्रॉम देयर। तो उसके बाद फिर हमारे पास ये है स्पीशीज जो है, तो दिस इज दीज आर द प्लांट्स, ये स्पीशीज डी है, प्रोस्टेटा सैंड मैट इसको बोलते हैं, ये बिल्कुल मैट की तरह जमीन पे बिछ जाता है, यू फोर भी आप प्रोस्टेटा बोलते हैं इसको, ये जमीन पे पूरा प्रोस्टेट होता है बिछा हुआ। ये स्पीशीज ई है, चुलाई जिसको बोलते हैं, एमरेंथस विरडिस इसका नेम है, चुलाई बहुत कॉमन है। और उसके बाद ये स्पीशीज एफ, भांग जिसको बोलते हैं हम लोग, भांग, इट इज कैनबिस स्टाइवा, राइट। तो आई फाउंड दीज स्पीशीज देयर, तो इनको हम लोग आगे जो है अब देखेंगे कि क्वाड्रेट्स जो है आई विल टेक, क्योंकि लॉकडाउन का पीरियड है तो मैं अपने घर से ही सो क्वाड्रेट्स जो है वो लूंगी, तो उसमें हम ये स्पीशीज को मान के चलेंगे, तो स्पीशीज ए, बी, सी, डी, ई एंड एफ, तो ये किस क्वाड्रेट में कौन सी स्पीशीज है कौन सी नहीं है वो अब आपको सो पता चल जाएगा। सो स्टूडेंट्स ये आपने देख लिया क्वाड्रेट्स, अब ये बहुत सारे क्वाड्रेट्स जो है लगा दिए हुए हैं, तो उसके बाद आगे अब हम प्रोसीजर करेंगे। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब हमने ये मैंने एक ग्रिल ली है जिसको क्वाड्रेट की तरह से ले लिया है, सो ये है हमारा क्वाड्रेट वन, क्यू वन मैंने लिखा है, सो दिस इज क्वाड्रेट टू, क्वाड्रेट थ्री एंड देन क्वाड्रेट, सो दिस इज क्वाड्रेट फोर, क्वाड्रेट फाइव, क्वाड्रेट सिक्स, ठीक है। तो ये छह क्वाड्रेट्स लिया मैंने, ये क्योंकि साइज इनका ये सेंटर वाले बराबर नहीं था इसलिए इनको नहीं माना हमने क्वाड्रेट। तो इसमें जो हमारी स्पीशीज ए है उसको मैंने इस साइन से दिखाया है, ठीक है, जो हमारा क्रैब ग्रास था, स्प्रिंग ग्रास या क्रैब ग्रास,
डिजिटेरिया भी बोला था जिसको, ये स्पीशीज बी है जिसको हमने दुब ग्रास बोला था, ठीक है, और साइनोडॉन डेक्टाइलोन, स्पीशीज सी जो है सो जिसको हमने पोटुलेका दोपहर खिड़ी बोला था, एंड ये साइंस है सबके मैंने जो शो की है, एंड देन उसके बाद स्पीशीज डी थी जिसको हमने प्रोस्टेट वाला लिया था सैंडमैट, दैट इज यूफोर्बिया प्रोस्टेटा, और उसके बाद फिर स्पीशीज ई जो है हमारी कौन सी थी, चुलाई, ठीक है, सो दैट इज एमरेंथस विरिडिस। उसके बाद स्पीशीज एफ है सो जो हमने भांग ली थी, कैनेबिस टाइवा। तो ये मैंने उनको साइंस से सिंबल से शो कर दिया, तो दीज ये जो बॉक्सेस हैं इनमें मैंने सिंबल्स नोट कर दिए हैं। तो नाउ यू कैन सी इन द क्वाड्रेंट 1, 2, 3 ऑल द क्वाड्रेंट्स, सो आई हैव यूज दीज सिंबल्स एज सो इन प्लेस ऑफ द प्लांट्स, एंड नाउ वी हैव टू काउंट दीज ऑल दीज, ठीक है। सो ये नेचुरल जब हम फील्ड में जाते हैं तो वहां पे आपको मिलेगा ये क्वाड्रेंट रखा हुआ, तो क्वाड्रेंट अब ये रेक्टेंगुलर है, ठीक है। तो अब इसमें जो क्वाड्रेंट है इसमें स्पीशीज का नंबर जो है काउंट करना है, तो उसके लिए मैं आपको एक शीट दिखाती हूँ, ये ऑब्जर्वेशन शीट है हमारी, ठीक है। सो ये वाली, तो इसपे ऑब्जर्वेशन लिखा हुआ है, तो इसपे देखो ये सबसे पहले है प्लांट स्पीशीज, तो हमारी ये 6 प्लांट स्पीशीज होगी, मैंने सिंबल्स भी उनके नोट कर लिए, आप उनके नेम भी लिख सकते हैं। तो नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स इन ईच क्वाड्रेंट, ठीक है, तो क्वाड्रेंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो 6 में, तो अब हमने ये नंबर काउंट करना है, तो टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स जो है कितने है? मतलब इस पूरे क्वाड्रेंट्स का टोटल, ठीक है, 6 के 6 क्वाड्रेंट्स का उस स्पीशीज का टोटल आ जाएगा। नंबर ऑफ क्वाड्रेंट स्टडीड क्यू आ जाएगा हमारे पास, तो वो हमारे हमने 6 लिए हैं क्वाड्रेंट्स, तो वो सब में 6 आएगा। तो देन उसके बाद डेंसिटी जो हमने काउंट करनी है, तो अभी हमने फॉर्मूला देखा था, तो डेंसिटी इज इक्वल टू द टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स दैट इज एस, दैट इज टोटल इन ऑल क्वाड्रेंट जितने आपने स्टडी किए हैं, तो देन उनमें कितनी नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स हैं उस स्पीशीज के, देन डिवाइडेड बाय द टोटल नंबर ऑफ क्वाड्रेंट्स स्टडीड। तो क्वाड्रेंट्स हमने 6 लिए हैं और टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स जो है वो हमारे पास यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये डेंसिटी हमें पता चल जाएगी कि जो क्वाड्रेंट है उसमें उस स्पीशीज की डेंसिटी कितनी है। तो जब हमें उस क्वाड्रेंट की पता चल जाएगी तो फिर हम पूरे उस एरिए में उस स्पीशीज की कितनी डेंसिटी हो सकती है तो वो हम एस्टिमेट कर सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि एक बड़ा एरिया जो है उसको ऐसे काउंट करना स्पीशीज को बहुत मुश्किल है, तो हम लोग यूजली क्या करते हैं, सैंपल लेते हैं, तो ये सैंपलिंग है। तो अब जो है आप देखोगे तो ये वाला जो आपका है ए फर्स्ट वन क्वाड्रेंट है उसमें ए स्पीशीज जिसका साइन ये है वो कितनी है, सो इट इज 2, ठीक है, तो ये 2 है, तो ये हमने 2 ले लिया यहाँ पे, ठीक है, तो इस तरह से 2 ले लेंगे। तो आई प्लेस तो इस तरह से हम लोग 2 ले लेंगे। तो उसके बाद फिर स्पीशीज बी कितनी है, सो इट इज 1 ओनली, ठीक है, सो इट इज स्पीशीज बी 1, राइट, क्वाड्रेंट 1 में। स्पीशीज सी जो ये ब्लूइश कलर के हैं, सो दिस इज ऑल्सो 1। देन स्पीशीज डी कितनी है, ठीक है, सो ये वाला साइन है ट्राइंगुलर वाला, सो दीज आर 1, 2 एंड 3, ठीक है। तो ये मैं एक में काउंट करके बताऊंगी आपको, बाकी मैं ऐसे ही बता दूंगी आपको। तो ई जो है वो सो यहाँ पे ई, सो दैट इज 1, 2, 3, ठीक है, सो इट इज 3, ठीक है, सो 3। तो देन उसके बाद एफ जो स्पीशीज है जिसका ब्लैक साइन है, सो दिस इज 1 एंड 2, राइट। तो ये हमने एक क्वाड्रेंट में काउंट कर लिया, तो इसी तरह से बाकी क्वाड्रेंट्स में भी मैंने थोड़ा सा रफ यहाँ पे लिख लिया हुआ था। तो ये स्पीशीज ए 1 है जैसे, फिर आगे 0 है, फिर देन 4, देन इट इज 0, देन 1 एंड देन 4 अगेन। तो आप देखना चाहो तो देखो, सो 1 ब्लू वाला, देन ग्रीन वाला, सो 0 है, कोई भी नहीं है, एंड देन मतलब ये स्पीशीज जो है बी वाली नहीं है इसमें क्वाड्रेंट में। आगे जो सी वाली है वो 1, 2, 3, 4, राइट। तो डी जो ट्राइंगल है वो भी, ये वाला ट्राइंगल वो नहीं है यहाँ पे। तो इस तरह से आपने काउंट कर लेना। तो देन अगेन सो थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास 4, 4, 0, 1, सो 2 एंड 0। देन फोर्थ क्वाड्रेंट जो है हमारा, सो दिस इज फोर्थ क्वाड्रेंट, तो उसमें 2 एंड देन उसके बाद 1 देन 0, तो इस तरह से आप देख सकते हो। तो देन सो आई हैव टू पुट हियर, सो इट इज 0 देन 2। देन इट इज फिफ्थ क्वाड्रेंट में, सो इसी तरह से 4, 1, 1, 1। देन इट इज 2, 3, 1, 2, 0 एंड 2। तो ये काउंट कर लेना हमने लेबोरेटरी में अपने जब पॉलीथीन बैग्स को खाली करेंगे एक एक करके, तो एक क्वाड्रेंट के जितने भी स्पीशीज है उनको करके काउंट कर लेना हमने। इसी तरह से दूसरे क्वाड्रेंट का थैला खोलेंगे हम लोग बैग जो है पॉलीथीन, तो उसमें से काउंट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने अलग करना है, तो फोरसेप की मदद लेनी हो तो वो कर सकते हैं हम लोग। अब इसके टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स जो है यहाँ पे, सो ये आगे 12, देन इट इज 5, 6,
एंड देन 10 13 एंड देन इट इज 10 हियर, इट इज 10 हियर, सो देन इट इज आई थिंक इट इज 4 2 6 एंड 7 एंड देन इट इज 6 एंड 2 8 9 एंड 10 इट इज 6 8 देन 2 10 एंड 11 ठीक है जी, सो इट इज 5 एंड 4 9 1। तो ये देख लेना कभी कहीं गलती हो, तो ये है हमारे 6 6 6 6 6। तो अब क्या आ गया हमारा 12 बाय 6, सो दिस इज 13 बाय 6, दिस इज 10 बाय 6, 10 बाय 6, देन 7 बाय 6 एंड 11 बाय 6। तो दिस कम्स आउट टू बी वैल्यू इज 2, दिस कम्स आउट इज 2 पॉइंट ऑलमोस्ट 1, सो दिस इज 1.6, this is 1.6, this is 1.1, and this is again it is 1.7। तो ये होगी हमारी डेंसिटी, ठीक है। हमारे जो ये स्पीशीज ए है उसकी डेंसिटी 2 आ गई, स्पीशीज बी की डेंसिटी पूरे जितने भी हमने क्वाड्रेट्स लिए हैं उनकी टोटल, तो 2.1, 1.6, 1.6, 1.1, 1.7। तो इस तरह से हमने ऑब्जर्वेशंस जो हैं अपने इस चार्ट में डेंसिटी के लिए नोट करनी है। तो हमारा दूसरा प्रैक्टिकल भी एक फ्रीक्वेंसी वाला है, उसमें भी ऑब्जर्वेशंस इसी तरह से आएंगे, सिर्फ ये फॉर्मूला चेंज होगा। तो अगले प्रैक्टिकल में अभी करेंगे हम लोग। तो देन इसमें प्रिकॉशंस हमने क्या लिए हैं कि क्वाड्रेट्स जो वो इक्वल साइज के होने चाहिए सारे के सारे, तो आप एक ही क्वाड्रेट बनाओगे उसी को बार बार रखोगे। नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स जो है वो बड़े केयरफुली काउंट हमने किए हैं, ऑब्जर्वेशंस जो है उनको हमने एक बार एक क्वाड्रेट में लिया तो देन 5 टाइम्स और उसको रिपीट किया, यू कैन टेक 10 क्वाड्रेट्स और 9 टाइम्स रिपीट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये ऑब्जर्वेशंस हमने नोट कर ली, तो ये डेंसिटी निकल के आ गई है। तो अब सो दिस इज द, अब आगे जो है हम लोग वाइवा करते हैं। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब ये प्रोसीजर जो मैंने बोला है वो सारा का सारा ये यहाँ पे सो लिखा हुआ है, तो दिस इज फॉर योर प्रैक्टिकल नोटबुक कि आपने उसको लिखना है, तो इसलिए ये स्लाइड है, तो यहाँ से आप देख के बना सकते हैं, ठीक है, लिख सकते हैं। तो दिस इज लास्ट द फॉर्मूला डेंसिटी कैलकुलेट करने का, वो आपको पता चल गया। तो उसके बाद ये है हमारी ऑब्जर्वेशन शीट जो अभी आपने देखी थी, ठीक है। इसमें सिर्फ ये चेंज है कि स्पीशीज ए जो है उसके नेम लिखे हुए हैं, क्रैब ग्रास, आप जो आपने उसमें प्रैक्टिकल में फाइंड आउट करो वो लिख सकते हैं, क्रैब ग्रास, डिजिटेरिया सैंगुनेलिस, देन साइनोडॉन डेक्टाइलोन, पोर्टुलेका, ग्रैंडी फ्लोरा, यूफोर्बिया प्रोस्टेटा, एम रैंथस विरिडिस एंड कैनिबिस स्टाइवा। तो ये इनकी डेंसिटी जो है निकल के आ गई, ये वही शीट है। तो उसके बाद फिर अब हम पहुंचे वाइवा वॉइस पे, ठीक है। तो वाइवा वॉइस जो है वो क्या है, अब ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है, वॉट इज पॉपुलेशन डेंसिटी, ठीक है। सो इट इज टोटल नंबर ऑफ स्पीशीज इन ए सैम्पलिंग क्वाड्रेट, ठीक है। सो या फिर डिग्री ऑफ यूनिफॉर्मिटी ऑफ द अकरेंस ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ ए स्पीशीज विद इन ए प्लांट कम्युनिटी, ए सैम्पल प्लॉट ऑफ स्पेसिफिक साइज यूज्ड फॉर द स्टडी ऑफ पॉपुलेशन और द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ ए स्पीशीज इन एनी यूनिट एरिया एट ए गिवन टाइम। आई थिंक दिस इज डी, राइट। सो नाउ अगला है, सो वॉट इज करेक्ट, विच इज करेक्ट टू कैलकुलेट द प्लांट पॉपुलेशन डेंसिटी। तो वो आपका जो फॉर्मूला है उसका आपने यहाँ पे देखना है कि कौन सा फॉर्मूला हम अप्लाई करते हैं। तो फर्स्ट वन देखो, डेंसिटी इज इक्वल टू टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ ए स्पीशीज इन ऑल द सैम्पलिंग यूनिट्स डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ क्वाड्रेट्स स्टडीड। आई थिंक दिस इज द आंसर। सो देन उसके बाद फिर हमारा थर्ड एक है कि इकोलॉजिस्ट डिवाइडेड ए प्लॉट इंटू 8 क्वाड्रेट्स एंड स्टडीड द डेंसिटी ऑफ ए पर्टिकुलर स्पीशीज। So he found that the total number of species occurring in all the sampling units was 58. According to his measurements, what was the density of the specific species? So you have to divide 58 by 8 and this will come out to be C answer 7.25. So then, so we come to why is the quadrat method used for calculating plant पॉपुलेशन डेंसिटी फॉर एक्सटेंसिव हैबिटेट्स, मतलब बहुत बड़े बड़े जो हैबिटेट्स हैं उनके लिए हम लोग ये क्यों क्यों क्योंकि काउंटिंग ऑल द इंडिविजुअल्स ऑफ ए इन ए पॉपुलेशन ऑफ एक्सटेंसिव हैबिटेट इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। इतने बड़े उसमें एक एक इंडिविजुअल को काउंट करना पॉसिबल नहीं है। तो सो दिस इज ए बी सी एंड डी, तो ये आपने चॉइसेस देख लेनी है। तो सो विच वन इज देयर, सो इट इज बी। देन सो वट इज द डेफिनेशन फॉर पॉपुलेशन,
अच्छा सो हमने क्या की थी पॉपुलेशन शुरू में थ्योरी में, सो ए पॉपुलेशन इज ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ द सेम स्पीशीज विच इनहिबिट इन अ पर्टिकुलर स्पेस एट ए पर्टिकुलर टाइम. सो आई थिंक ए इज आंसर. देन सो विच अमंग द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज नॉट ट्रू एज रिलेटेड टू पॉपुलेशन. ठीक है, पॉपुलेशन के हिसाब से कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है. तो देखो द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स इन ए पॉपुलेशन रिमेन्स कॉन्स्टेंट, क्या हमने थ्योरी में पढ़ा था. तो ये स्टेटमेंट के पॉपुलेशन जो है कॉन्स्टेंट होती है, नहीं होती है कॉन्स्टेंट. तो उसने रॉन्ग स्टेटमेंट पूछी है, तो यही रॉन्ग स्टेटमेंट हो गई है. ठीक है, तो उसके बाद फिर द क्वाड्रेंट मेथड इज यूज टू सैंपल मोबाइल ऑर्गेनिजम्स, फिश, बर्ड्स और ससाइल ऑर्गेनिजम्स. हमने क्या पढ़ा था, ससाइल ऑर्गेनिजम्स. तो ये स्टूडेंट्स हमारा हो गया लेक्चर. थैंक्स स्टूडेंट्स फॉर वॉचिंग. होप यू ऑल विल प्रैक्टिस दिस प्रैक्टिकल योर सेल्फ एंड विल एंजॉय काउंटिंग स्पीशीज. सो अगेन थैंक यू वेरी मच. प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक एंड शेयर द वीडियो.